हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, टुडे वी आर गोइंग टू स्टडी अ बुक रिव्यू. बुक रिव्यू वी हैव ऑलरेडी स्टडीड इन स्टैंडर्ड 5. यस, इन बुक रिव्यू वन नॉवेल विल बी देयर. यस, एंड बुक रिव्यू इज जस्ट अ ब्रीफ इंट्रोडक्शन एंड इट इज़ गिवन ब्रीफली अबाउट दैट पर्टिकुलर बुक. सो इफ वी गेट इंटरेस्ट इन द रिव्यू we can go ahead and read the actual book or the novel. Yes, so 4.6, the phantom toll booth. So phantom is the illusionary, imaginary. Toll booth, we all know what a toll booth is. So if you are traveling through car or by roadways, and if you are going to far away distant places, you come across a toll booth wherein they ask for money. Why do they ask? Because they are taking care of the roads, maintenance. Yes, that is why they ask money. So the phantom toll booth, imaginary toll booth, and this is a book review. So this is just a given, this is giving just a brief idea of what the actual book is. Review is nothing but ब्रीफ आइडिया. जैसे मूवी का भी रिव्यूज़ आता है, तो अगर हमें रिव्यू पसंद आया तो हम लोग मूवी देखते हैं. सिमिलरली इफ़ वी लाइक द रिव्यू वी कैन गो अहेड एंड रीड. यस, सो माइलो वॉज अ यंग बॉय हु लिव्ड इन सैन फ्रांसिस्को इन द स्टेट्स. सो दिस बुक इज़ रिलेटेड टू वन बॉय हुज नेम इज़ माइलो एंड ही लिव्ड इन सैन फ्रांसिस्को इन स्टेट्स अमेरिका. ही लैक्ड फॉर नथिंग, ही हैड एवरीथिंग. Being an only child at home, he was surrounded by all sorts of expensive toys. So, akela bachcha tha, to sab tha uske paas achcha toys. In school too, there was nothing that he could complain about. School mein bhi sara kuch tha, aisa kuch ek cheez nahi tha jisko complain, usko complain rehta ki wo shikayat kar rahe, are ye nahi hai, she, wo nahi hai. No, he had everything. But Milo was bored. Nothing really interested him. He thought of everything as a waste of time and school as the greatest waste of time of all. Poor Milo. But Milo ko sab kantala hi aata tha. He was always bored. Bore ho raha hai, bore ho raha hai. Sabse bada cheez kya tha usko? School aana. Bahut kantala karta tha. Aur wo sochta tha, sab waste of time hi hai. Bore, kuch maza hi nahi hai. Sab khali pili kar rahe hain hum log. Aur school bhi biggest waste of time hai. There's nothing for me to do, nowhere I would care to go, and hardly anything worth seeing, he thought. So, उसने सोचा यहाँ पर तो कुछ नहीं है, कुछ करने को भी नहीं है, सब बोरिंग ही है. So you must have guessed by now that Milo belonged to an age when TV, video games and computers were not invented. So अभी आप लोगों को समझ गया रहेगा कि वो कौन से ज़माने का है. In those days, there were no TV, video games. So now if you are bored or if you don't have any thing to study or if you just want to play, you can take out the computer, switch on the computers or switch on the TV and you can play. Yes, but Milo had nothing to do like that. But on one long afternoon, like any other, Milo suddenly received a huge parcel with a bright blue envelope attached to one side. See here. So he received one parcel with one blue envelope attached. It had written something. It was the envelope was addressed to him. So it was for him. So to Milo. For Milo who has plenty of time. So likha hai ye Milo ke liye hai jiske paas time hi time hai, bahut time hai. Wouldn't you be surprised if something like this happened to you? So was Milo. Just imagine if you get some parcel one day. Suddenly you'll be surprised. Wow, किसने भेजा ये? मुझे नहीं पता क्या है अभी function कि मुझे prize कुछ parcel आया है. So was Milo. Milo was also very much excited. I don't think it's my birthday, he puzzled. And Christmas must be months away. And I haven't been outstandingly good or even good at all. तो वो सोच रहा है मेरा बर्थडे भी नहीं है, अरे अभी तो क्रिसमस भी नहीं है, और ऐसा भी नहीं है कि मैं बहुत अच्छा बच्चा हूँ कि मुझे किसी ने गिफ्ट दिया है. सो ही वॉज वेरी ऑनेस्ट.
Milo was an honest boy, so he admitted the last bit to himself. Ye jo last word hai, I haven't been outstanding good or even good at all. उसने बोल के लिया हो, बिकॉज ही वॉज वेरी ऑनेस्ट. से झूठ झूठ नहीं बोलेगा कि हाँ मैं कितना करता हूँ, मैं कितना अच्छा हूँ. ही वॉज वेरी ऑनेस्ट. ही कुडंट रिटर्न द पार्सल, देर वॉज नो सेंडर्स एड्रेस ऑन इट. अभी वो सोचा ये पार्सल क्यों आया है पता नहीं, मैं भेज दूँ क्या वापस. बट किधर भेजेंगे, सेंडर्स एड्रेस था ही नहीं, जिसने भेजा है उसका एड्रेस ही नहीं था. सो जस्ट इन ऑर्डर टू बी पोलाइट, माइलो डिसाइडेड टू ओपन द एनवेलप. So Milo thought, okay, if somebody has sent it, it must be of some use. I'll open it. One genuine turnpick toll booth. It was written inside. Kya likha tha? Ek genuine, real turnpick toll booth hai. Toll booth, we all know. I just now explained what is toll booth. It is erected in busy roads wherein people collect money for the maintenance of roads. Easily assembled at home and for use by those who have never travelled in lands beyond. तो easily assemble कर सकते हैं, घर पर ही बना के ready रख सकते हैं. And इसके जिसके किसके लिए अच्छा है, फ़ायदा है, जो कभी बाहर ज़्यादा गया ही नहीं है. Like you, Milo was also intrigued by the words lands beyond. वाह, आगे आगे आगे, lands से भी आगे आगे आगे. It was very intrigued. It was a surprise tha and वो थोड़ा एकदम सोच में पड़ गया. There was a list of contents on the parcel. It contained, तो जो वो पार्सल आया था उसमें छोटे छोटे और कंटेंट्स थे, बहुत सारी चीज़ें थे. One genuine turnpick toll booth to be erected according to directions. So जैसे directions दिया है उसके हिसाब से खड़ा करना है. Then three precautionary signs to be used in a precautionary fashion. Signs दिया था, symbols थे, वो जैसे बताया गया है वैसे लगाना है. Children see here, from this we can understand, whenever you also buy some new toy, तो उसमें लिखा रहता है कि कैसे उसको fix करना है, how you can play it. Similarly, Milo was also doing the same thing. He got then assorted coins for use in paying tolls. तो कॉइन्स भी मिले थे उसको ताकि टोल के लिए पैसे भर सके. देन वन मैप अप टू डेट एंड केयरफुली ड्रॉन बाय द मास्टर कार्टोग्राफर्स डिपिक्टिंग नेचुरल एंड मैनमेड फीचर्स. तो एक मैप भी था जो बहुत अच्छे से ड्रॉ किया था कार्टोग्राफर्स ने. हुआ कार्टोग्राफर्स द वन हु डिजाइंस मैप डिपिक्टिंग नेचुरल एंड मैनमेड फीचर्स. सो बराबर से मैनमेड फीचर्स क्या क्या है, नेचुरल फीचर्स क्या क्या, कि आगे जंगल है, देन लैंडस्लाइड हो सकता है, वो सब प्रॉपरली बताया था. वन बुक ऑफ रूल्स एंड ट्रैफिक रेगुलेशंस विच मे नॉट बी बेंट और ब्रोकन. फिर एक बुक था मैप का, साथ में एक रूल्स ट्रैफिक रेगुलेशंस का एक बुक था. रूल्स को फॉलो करना है, ट्रैफिक को फॉलो करना है एंड ट्रैफिक रूल्स को ब्रेक नहीं करना है. नॉर्मली क्या होता है, बहुत सारे लोग ट्रैफिक रूल्स फॉलो नहीं करते एंड दे ब्रेक दोज रूल्स, बट दे शुड नॉट बी ब्रोकन. एंड इन स्मॉलर लेटर्स एट द बॉटम इट कंक्लूडेड, रिजल्ट्स आर नॉट गारंटीड बट इफ यू नॉट परफेक्टली सेटिस्फाइड योर वेस्टेड टाइम विल बी रिफंडेड. वाओ, जस्ट सी चिल्ड्रन क्या लिखा है. नीचे लिखा था रिजल्ट्स गारंटीड नहीं है, मतलब अच्छा कुछ आपको मज़ा आएगा ये कुछ पता नहीं. जस्ट इन केस आपको अगर मज़ा नहीं आया तो आपने ये जो टाइम वेस्ट किया है वो आपको वापस मिल सकता है. जस्ट इमेजिन टाइम वंस इज गॉन, विल इट कम बैक? नो, आई डोंट थिंक सो. इट विल नेवर कम बैक. दैट इज़ व्हाई इट इज़ ऑलवेज सेड वी शुड डू ऑल आर थिंग्स इन द पर्टिकुलर टाइम इट्सेल्फ. टाइम एंड टाइड वेट फॉर नो मैन, किसी के लिए समय रुकता नहीं है. बट यहाँ पे लिखा है ऐसे, बिकॉज Milo हैड नथिंग एल्स टू डू, ही फॉलोड द डायरेक्शंस एंड इरेक्टेड द टोल बूथ. इट वॉज अ प्रॉपर बूथ विथ विंडोज एंड अ रूफ एंड अ कॉइन बॉक्स. अभी Milo के पास समय ही समय था, ही वॉज ऑलवेज बोर्ड, ही गॉट समथिंग न्यू टू डू, सो ही इरेक्टेड द टोल बूथ. And it was a proper toll booth. It had windows. आपको याद रहेगा अगर आप लोगों ने कभी toll booth देखा है तो उधर windows रहता है, फिर
यहाँ पे कॉइन बॉक्स लिखा है, अपने यहाँ पे सब एक आदमी बैठा रहता है, पैसा लेता है. यस बट व्हाट्स द यूज, थॉट माइलो. माइलो सोचने लगा इसमें क्या यूज है, मैंने टोल बूथ तो बना लिया बट व्हाट इज द यूज, देयर वाज नो हाईवे अटैच्ड टू द बूथ, हाईवे कुछ है नहीं, आगे कैसे जा सकते हैं. नेवरदलेस माइलो सेट अप द प्रिकॉशनरी साइंस, अनफोल्डेड द मैप एंड चोज अ डेस्टिनेशन. ऐसे ही उसने स्टार्ट किया, उसने प्रिकॉशनरी साइंस क्या है देख लिया, मैप ओपन किया और ऐसे ही एक डेस्टिनेशन, ऐसे ही एक प्लेस चूज कर लिया. ही चोज इट एट रैंडम बिकॉज ही हैड नेवर हर्ड ऑफ एनी ऑफ द प्लेसेस शोन ऑन द मैप एंड सो वन वॉज एज गुड एज एनी अदर. उसको कोई एक प्लेस कुछ पता नहीं था प्रॉपरली, इसीलिए कुछ भी उसने रैंडमली सेलेक्ट कर लिए जस्ट यू ही. एंड उसने सोचा क्या करना है, मुझे तो कोई भी प्लेस पता नहीं है, सो अगर मैं कुछ भी प्लेस को चूज करूँगा सो इट इज़ इक्विवेलेंट एज अ न्यू प्लेस, नया जगह जैसा ही है, गुड प्लेस ही होगा वो. माइलो वॉज नॉट श्योर दैट दिस न्यू गेम वुड टर्न आउट टू बी इंटरेस्टिंग, उसको नहीं उतना लगा था कि इतना इंटरेस्टिंग होगा. हाउएवर ही सैट इन हिज टॉय कार, अप्रोच्ड द बूथ, पेड द टोल विद द कॉइन्स एंड ड्रोव पास्ट द टोल बूथ. सो अपना खिलौनों के गाड़ी पे बैठा, टोल बूथ के पास गया, पैसे दिया एंड टोल बूथ से आगे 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 चलता गया. बट वेन ही लुक बैक, ओ वंडर ऑफ वंडर्स, द टोल बूथ हैड डिसअपियर्ड अलोंग विथ माइलोज रूम एंड इवन हिज हाउस. माई गॉड, जस्ट इमेजिन, जैसे माइलो आगे गया पीछे पलटा, वो टोल बूथ गायब, उसका रूम गायब एंड सो वॉज हिज हाउस सब गायब. ही फाउंड हिमसेल्फ स्पीडिंग डाउन अ हाईवे इनटू एन अननोन टेरिटरी. माय गॉड, वो जा रहा है, जा रहा है और एक अनजान टेरिटरी में वो जा रहा है. जस्ट इमेजिन व्हाट विल बी योर रिएक्शन इफ यू हैपन टू गो लाइक दिस. व्हाट हैपेंड नेक्स्ट इज द स्टोरी ऑफ नॉर्मन जस्टर्स नॉवेल द फैंटम टोल बूथ. सो आपको अगर जानना है कि इसके आगे क्या हुआ है, सो यू शुड रीड दिस नॉवेल, नॉर्मन जस्टर्स नॉवेल. एंड व्हाट इज द नेम, द फैंटम टोल बूथ. दो माइलो डिंट नो इट देन, ही हैड बिगन हिज जर्नी इन द लैंड ऑफ एक्सपेक्टेशंस. सोच में पड़ गया कि हाँ मुझे ये चाहिए वो चाहिए, तो ही स्टार्टेड हिज जर्नी. ही वॉज इन द किंगडम ऑफ विजडम, और कहाँ पहुँचा वो, किंगडम ऑफ विजडम. ही हैड मैनी एडवेंचर्स देर, उसको बहुत सारे एडवेंचर्स करने को मिला. वॉट ही डिड, ही हैड टू रेस्क्यू द प्रिंसेस राइम एंड रीजन फ्रॉम कासल्स ऑफ एयर. उसको बचाने का था प्रिंसेस को, राइम एंड रीजन. वॉज ही सक्सेसफुल इन हिज मिशन, क्या वो बचा पाया. हु वर द स्ट्रेंज पीपल एंड क्रीचर्स ही मेट देर, वॉट हैपन टू द टोल बूथ. वहाँ पे उसने स्ट्रेंज क्रीचर्स से मिला, लोगों से मिला, उसका मैं पीछे बताती हूँ, रुको. उनका क्या हुआ, टोल बूथ का क्या हुआ, डिड माइलो सी इट अगेन, डिड माइलो फाइंड हिज लाइफ इंटरेस्टिंग लेटर ऑन. उसके बाद से उसको अच्छा लगने लगा क्या, इंटरेस्टिंग लगने लगा क्या उसका लाइफ, अदरवाइज ही ऑलवेज थॉट हिज लाइफ एज बोरिंग. यू मस्ट रीड द नॉवेल टू फाइंड इट आउट. द नॉवेल द फैंटम टोल बूथ वॉज रिटन मोर देन 50 ईयर्स अगो बट इट कंटिन्यूज टू बी अ क्लासिक ऑफ चिल्ड्रेंस लिटरेचर. बहुत अच्छा बुक है, ये पढ़ना चाहिए. इट इज़ अ फैंटसी बट इट हैज़ एन इम्पॉर्टेंट मैसेज फॉर चिल्ड्रेन ऑल ओवर द वर्ल्ड. ये बच्चों के लिए ही है एंड इट हैज़ अ स्पेशल मैसेज. इट हैज़ हेल्प्ड देम टू लुक एट देयर स्कूल एंड स्टडीज इन अ न्यू लाइट. मतलब स्कूल एंड स्टडीज को एकदम बोरिंग से लेना नहीं है, वी शुड पुट आर एफर्ट्स. तो ये कैसे कर सकते हैं, कैसे इंटरेस्टिंग कर सकते हैं, तो ये इस बुक में लिखा है. वॉट इज द नेम ऑफ द बुक, द फैंटम टोल बूथ. एंड हु हैज रिटन इट, इट इज बीन रिटन बाय नॉर्मन जस्टर. यस सी हियर, माइलो मेट सम अनयूजुअल पीपल. सो माइलो मेट द लेथार्जियंस. लेथार्जियंस मीन्स द लेजी पीपल हु आर वेरी लेजी एंड कीप डिलेइंग द वर्क. यस हम लोग बोलते हैं कितना लेथार्जिक है तू, मीन्स यू आर वेरी मच लेजी. सो माइलो मेट द लेथार्जियंस व्हेन ही वॉज इन द डॉलरम्स. डॉलरम्स मीन्स थोड़ा उदास था. द लेथार्जियंस स्पेंट ऑल देयर टाइम इन डे ड्रीमिंग. डे ड्रीमिंग
सपना देखना दिन में मीन्स टू वेस्ट द टाइम एंड टेकिंग नैप्स एंड बार बार सोते रहना. दे डॉडल एंड दे डिले दे बाइड देयर टाइम दे लिंगर एंड लॉयटर. मतलब ऑलवेज डिलेइंग द वर्क. यस जस्ट मूविंग हियर एंड देयर एंड डिलेइंग द वर्क. दे पुट ऑफ फॉर टुमोरो वॉट दे कुड डू टूडे. आज जो कर सकते हैं वो सब कल के लिए कल करेंगे. होमवर्क कल से करेंगे. पढ़ाई कल से करेंगे. यस दे कुड डू टूडे. दे लोफ एंड लॉन्च दे डिली डैली एंड येट दे कंप्लेन दैट सच अ बिजी शेड्यूल लीव्स देम ऑलमोस्ट नो टाइम फॉर ब्रूडिंग लैगिंग प्लॉडिंग और प्रोकास्टिनेटिंग. इतना टाइम है ही नहीं हमारे पास कुछ भी करने के लिए. वी डोंट हैव एनी टाइम. बट इन रियलिटी दे आर द लेजीएस्ट पीपल एंड दे आर नॉट डूइंग एनी वर्क एंड दे आर जस्ट डिलेइंग द वर्क एंड पुटिंग द वर्क टू द नेक्स्ट डे विच कैन बी डन टूडे. यस चिल्ड्रन ये ऐसे अजीब से लोग इसको मिले थे माइलो को. Phantom toll booth. So if you get time, search for this book and read the book. Yes, children? Okay. Bye.